I'm staying in Gurgaon. I'm working in this insurance industry for last more than 30 years. My name is Neha Goyal and I'm working as a PB Partner Entrepreneur Agent. My name is Seema Singh. I was working with an insurance company. I had worked in almost all the departments and had the experience and expertise for handling almost all kinds of insurance related work. After leaving the insurance job, I got into a play school franchise. I took that, and in a few years I realized that my experience and expertise is in insurance field, because I was continuously getting calls for guidance, for business placement also. I still remember getting a call from somebody, and when the person could manage to get a claim, that person called to thank me. And I realized that there's a lot of gap between the insurance companies and the end client, and there is a need to fill that gap. That's where I kind of thought and started structuring my business, I would say. After Corona, I realized insurance is very important in everyone's life. एक चीज मुझे हमेशा से इंस्पायर करती है एंड दैट इज सेल्फ डिपेंडेंसी और इसी वजह से बीइंग अ मदर ऑफ थ्री किड्स आई स्टार्ट माय वर्क लाइफ अगेन विद पीबी पार्टनर. स्टार्टिंग में मैंने अपने घर से स्टार्ट किया, थोड़ा थोड़ा स्टार्ट किया स्कूल्स के साथ, कॉर्पोरेट्स के साथ जुड़ना. उसके बाद मैंने उसको काफ़ी अच्छा ग्रो किया, काफ़ी अच्छा ट्रेंड हुई मैं उसमें पीबी पार्टनर के सपोर्ट से. और आज मैं अपना, मेरा ऑफिस है, मेरे पास स्टाफ है और मैं उनके साथ काफ़ी अच्छा काम कर रही हूँ. Very relevant question, I would say, because those moments are the moments which kind of give that confidence, you know, build that confidence in you. I remember a client telling somebody else, you know, you should take advice from her because she's the one who did not pitch in for getting business, but she helped us take the right decision of continuing the same policy also because that was more beneficial. मेरे एक कस्टमर के फैमिली मेंबर की तबीयत काफी खराब हो गई, जिसकी वजह से उनको 15 दिन हॉस्पिटलाइज होना पड़ा. उस टाइम पर उनकी हेल्थ पॉलिसी ने उनको काफी हेल्प की. जब आपका काम किसी को हेल्प करता है तो वो आपके लिए एक अचीवमेंट की तरह होता है, और अचीवमेंट सभी की लाइफ में प्राउड मोमेंट की तरह होते हैं जो आपको मोटिवेट करते हैं कि आप लाइफ में और अच्छा काम करें. लास्ट ईयर साइक्लोन का क्लेम आया था, उसमें हमारे एक एक्सपोर्टर थे जिनका काफ़ी ज़्यादा माल एक्सपोर्ट के लिए गया हुआ था, और ये डाउट था कि शायद साइक्लोन का क्लेम भी मिलेगा या नहीं मिलेगा. हमने उनको पूरा सपोर्ट किया और पूरा का पूरा उन्हें क्लेम दिलवाया, और आज वो इतने सेटिस्फाइड हैं कि आज हमें भी 4 रेफरेंस देते हैं कि आप लोगों ने हमारा इंश्योरेंस पे क्लेम कराया और हम लोगों ने आपके थ्रू ही काम करना है. आई थिंक व्हाट हेल्प मी वाज कि जब भी हम व्हेन आई लेफ्ट माय होम आई टुक केयर दैट एवरीथिंग वाज टेकन केयर. बच्चे जब छोटे भी थे, उनको क्रेच में भेजना है तो यू नो यू पैक एवरीथिंग व्हाट इज रिक्वायर्ड. थोड़े बच्चे बड़े हो गए तो दे वर ऑल्सो यू नो kind of trained in that manner. But best thing is sab cheeze aap set kar lo aur uske baad kaam pe dhyan dena hai to kaam pe dhyan dena. So I never took my home to the office. That was, I think, that's the best thing that happened. I always get support from my family and PB Partner RMs that helped me to keep balance both in my personal and professional life. पहले मुझे काफ़ी दिक्कत रहती थी, मेरे बच्चे 2 डॉटर्स हैं, काफ़ी छोटी थी तो मुझे उस टाइम काफ़ी मैनेज करना इश्यूज रहते थे. अब ये धीरे धीरे वो भी ग्रो कर रहे हैं, बड़े हो गए हैं, बच्चे अपने आप मैनेज कर लेते हैं. हस्बैंड का, मदर इन लॉ का भी सपोर्ट रहता है, जिसकी वजह से मैं सारी चीज़ें मेरी मैनेज हो जाती हैं. यू नो दीस डेज वी हैव डेज फॉर सेलिब्रेटिंग एवरी रिलेशन. Most of the professions, Daughter's Day, Father's Day, Mother's Day, but why don't we have every day being celebrated, being human, for, you know, celebrating humanity? I think every woman should also realize that being woman is very important and is very powerful also. Women's Day मेरे लिए ही नहीं बल्कि हर एक women के लिए बहुत ही important day है. और ये हर एक विमेन को एक प्लेटफॉर्म और रिकॉग्नाइजेशन देता है कि वह जो भी कुछ कर रही हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, और वो आगे बढ़ के अपने लिए और अपनी सोसाइटी के लिए और अच्छा काम करें. मैं चाहती हूँ कि जितनी भी सोसाइटी में हमारी फीमेल्स हैं, वुमेन्स हैं, उन सबको मोटिवेट किया जाए, उन सबको एम्पावर किया जाए, ताकि
जितनी भी फीमेल्स हैं वो सब अपना कुछ काम कर सकें, आगे बढ़ सकें। हैप्पी वुमेंस डे टू ऑल द वुमेन।